फ्रेंड्स, इस एक्सपेरिमेंट के लिए हमें एक टेस्ट ट्यूब जो ड्राई हो और हाइड्रोक्लोरिक एसिड HCl, एल्युमिनियम फॉयल चाहिए और एक ड्रॉपर। अब हम टेस्ट ट्यूब को कुछ इस प्रकार से स्टैंड में फिक्स करेंगे। अब हम इसमें एल्युमिनियम फॉयल की कुछ मात्रा इसमें डालेंगे। अब हम इसमें एल्युमिनियम हाइड्रोक्लोरिक एसिड की 10 से 15 ml ड्रॉपर की मदद से डालेंगे। जैसा कि आप देख रहे हैं, इसमें बबल्स बनना स्टार्ट हो गया है। अब हम कुछ समय तक वेट करेंगे। इसकी आवाज़ सुनिए। अब सिंपली हम इसको एक कार्क की मदद से ढक देंगे कुछ इस तरीके से। तो गाइज, आपने आवाज़ सुना, इसको हम कहते हैं पॉप साउंड।